बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हसीना ब्यूटी टिप्स। नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत के साथ होंगे। नाजरीन, आज जो मेरा टॉपिक है बहुत ही अच्छा सा टॉपिक है, जो आजकल सर्दी में खांसी नज़ला ज़ुकाम हो रहा है उसके लिए बहुत ही अच्छा और आज़मूदा नुस्खा मैं आपको बताने जा रही हूँ। बस आप ये मीठी चीज़ खाएँ और जादुई छुटकारा पाएँ। खांसी की तकलीफ़ का सामना किस शख्स को नहीं होता। अक्सर ये मुख्तलिफ़ मुश्किलात को बढ़ाने का बायस भी बनता है। अगर आप खांसी का शिकार हैं तो कोई महंगी दवा खाने या डॉक्टर से रुजू करने से पहले कोई मीठी चीज़ आप खा लें। हो सकता है आपकी तकलीफ़ में कमी वाक़या हो जाए। तो नाजरीन, तहकीक के मुताबिक चॉकलेट खांसी की तकलीफ़ की सूरत में गले की खराश को सुकून पहुँचाने में शहद से ज़्यादा अच्छा साबित हुआ है। एक और तहकीक में बात सामने आई है कि चॉकलेट में एक ऐसा केमिकल होता है जो खांसी को रोकने में रिवायती अद्वियात के मुकाबले में ज़्यादा मुफीद है। मुहक्किकीन का कहना है कि हो सकता है कि लोगों को यकीन ना आए, पर कई बरसों की तहकीक के मुताबिक हम यकीन दहानी करवाते हैं कि ये नताइज बिल्कुल दुरुस्त हैं। चॉकलेट खाने से आपकी खांसी ठीक हो सकती है। तो नाजरीन, ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। बहुत से लोग कहते हैं कि बच्चे चॉकलेट वगैरह खाते हैं तो ये जो है खांसी हो जाती है, लेकिन अगर बड़े जिस वक्त खांसी आए उस वक्त अगर थोड़ी सी चॉकलेट खा लेते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये नहीं कि आप चॉकलेट भर भर के खाएं, इस तरह से नहीं। अगर जब खांसी आ रही हो तो आप थोड़ी सी चॉकलेट जो है वो मुंह में रख लें, इससे आपकी खांसी में कमी आ जाएगी। तो नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आज आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी। जाने से पहले सिर्फ इतना ही कहूँगी कि अपना भरपूर ख्याल रखें, दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करें, अल्लाह आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा। दूसरों के लिए अच्छा सोचें, अल्लाह आपके लिए अच्छा सोचेंगे। तो नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आज मेरा चैनल आप सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलेंगे और मेरी वीडियोस दूसरों तक ज़रूर शेयर कर दिया करें अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, और वो भी आपकी पसंद की वीडियो के साथ।